आज सुबह उठ के स्कूल के साथ-साथ मंदिर जाने में तैयार हो गई और मंदिर पे चल गई। फिर स्कूल जाके साढ़े 1 बजे आई स्कूल से, क्योंकि आधी छुट्टी हो गई थी स्कूल की। 1 बजे आधी छुट्टी और 1 बज के 30 मिनट में फिर ऐसे स्कूल आ गई। फिर स्कूल जाने पड़ा। फिर आ गई शाम को 4 बजे स्कूल से आकर देखी तो यहाँ पर रेत आ गई, क्योंकि मकान काम चल रहा है। मैं गली में रेत ईटा ट्रैक्टर वेक्टर तो आती रहा। अपने दुकान पर पर्चे रखे। हमारे दोस्त को मकान काम चल रहा है, जो मैं चल जाऊँ था भी दिखा दूँ। यहाँ कारीगर लाग रहे हैं, यहाँ पर्चे को काम चल रहा है और घर तो सब बन गए। ये मेरे दोस्त के पापा खड़े हैं और यहाँ पर ऊपर भी ये रखा है, जिससे घर में उजाला रहे। फिर हम बाजार की ओर आगमन करते हैं। बाजार में देखा तो यहाँ पर स्वेटर बेचने वाले आए थे, जो कि बहुत सारे लोग स्वेटर ले रहे थे। रात को हमारे यहाँ की बर्तन की दुकान पे बर्तन बेचने के लिए ट्रक आया था, जिससे बर्तन लोडिंग किए जाएंगे। फिर हम आगे घर पे, और आज के लिए इतना ही। आपको मेरा व्लॉग कैसा लगा रात रात?